डोमेस्टिक एनिमल, घरेलू पशु। कऊ हिंदी में गाय। शीप हिंदी में भेड़। गॉट हिंदी में बकरी। डॉग डॉग मतलब कुत्ता। कैट हिंदी में बिल्ली। हॉर्स हिंदी में घोड़ा। बफेलो हिंदी में भैंस। डंकी हिंदी में गधा। ओक्स हिंदी में बैल। Thank you for watching. Please like, subscribe and share my video. Thank you so much.